तो अंदर पड़ा है, चार्ज कर ले। ले आना तेरा बड़े वाला चार्जर फोटो खींच लो। बड़े पिन वाला है क्या? चार्जर फोटो खींच लो। लो आइस वाइस आ गई है, लो ये टेंशन फ्री। मैं कहना चाह रहा हूँ हमारे ऊपर बात होनी चाहिए, सब कुछ टेंशन फ्री रहे। टेंशन मत ले यार तू। ये सब हमने लकड़ी का इंतजाम करा, कागज लिम्का किसने बोला इधर रख दे। हां लिम्का बोर्ड का थी ना। हाँ बोलो। ये से साउंड लगा ना यहाँ पर बनाना। ठीक है, मैंने आपको कवर कर दिया सबको। जो भी गाया ना नीरा है यार बहुत, ये अपनी ना बोतलें थोड़ी ले बहुत तो आ गई ना, फ्लैश जल रहा है ना। थोड़ा बहुत आ रहा है। ठीक है ना। मेरा हाथ बढ़ा ये जो खाली वाली है ना, ये ले जा, ये ले। सामने ठीक आ रही है, सामने थोड़ा लाइट ज्यादा पड़ रही है ना। तो फिर मैं सामने आ जाता हूँ। कोई बात नहीं, देख ले दूंगा। देखिए भाई मैं भी आएगा। सर आपने आग भैंस देखने दिला दी कि कल सुबह गाड़ी जरूर पड़ेगी हमको। क्या हुआ? तो यहाँ पे निशान नजर नहीं आया आपका, दूजा क्या कर रहा है? देना यू भाई देखना इधर। नहीं आ रही है, नीरा पड़ रहा ये है। वो मेरे को अच्छा एक बार कवर करो। उससे हैंडीकैम से आ जाएगी। एक मिनट मेरे को देखना मेरी तरफ। रहने क्या बैटरी खत्म हो गई। हैंडीकैम बंद हो गया। चार्जिंग लगा तुमने? यार मेरे फोन पे भी आई है बैटरी। यार अभी तो आ रही थी। हां क्या वो सिग्नल नहीं है अभी। अरे अभी